यह आपका सलेमपुर नगर है, सलेमपुर तहसील, जो सलेमपुर तहसील है, देवरिया जनपद में पड़ता है। और ये सलेमपुर रेलवे स्टेशन जो हम आपको दिखा रहे हैं, यहाँ आज कोई प्रोग्राम है जो वर्चुअल मोदी जी का द्वारा उद्घाटन कार्यक्रम है, जिसका सजावट हो रहा है। यहाँ माननीय जनप्रतिनिधि गणों का बैठक होगा। ये आपको दिखाया जाएगा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा, जो लोकार्पण करेंगे हमारे देश के माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। ये है आपका सलेमपुर रेलवे स्टेशन, जो देखिए पहले से बहुत खूबसूरत बनाया गया है सलेमपुर जंक्शन को। यहाँ आपको हर सुविधाओं का भी उपलब्ध होगा। हम सलेमपुर स्टेशन से, रेलवे स्टेशन से बाहर जाते हुए जो मार्केट के साइड ये रास्ता जाता है, इधर से आप सलेमपुर तहसील में जा सकते हैं इस रास्ते से, और इस रास्ते से मेन हाईवे रोड पे आप जाएंगे।